आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके व्हाट्सएप में वॉइस मैसेज का साउंड नहीं आ रहा है, अगर आपको किसी ने वॉइस मैसेज सेंड किया है, जब आप प्ले कर रहे हैं तो उसकी आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए व्हाट्सएप से बाहर आएंगे और फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स में नीचे आने पर ये ब्लूटूथ आएगा, ब्लूटूथ पे क्लिक करिए। अगर आपका फ़ोन किसी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट है तो उससे डिस्कनेक्ट करिए, या फिर ये ब्लूटूथ ऑन है तो ये ऑफ़ करिए। बैक आएंगे, नीचे आइए, सेटिंग में साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। यहाँ पे एडजस्ट वॉल्यूम में मीडिया वॉल्यूम आएगा, अगर आपका ये मीडिया वॉल्यूम म्यूट है या फिर कम है तो ये आगे स्लाइड करके फुल करिए इस तरीके से। अब नीचे आएंगे, साइलेंट मोड अगर आपके फ़ोन में ऑन है तो इसे ऑफ़ करिए। नीचे आइए, DND आएगा, डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर क्लिक करिए तो ये DND ऑन है तो इसे ऑफ़ करिए। और ये करने के बाद बैक आएंगे। अब सेटिंग में नीचे आइए, ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए, या फिर ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट आएगा, ऐप लिस्ट आएगा, या फिर मैनेज ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। मोबाइल के सारे ऐप्स आएंगे। नीचे आइए, नीचे आने पर आएगा व्हाट्सएप, तो ये व्हाट्सएप पे क्लिक करिए, तो ये व्हाट्सएप पे क्लिक किया। नीचे ये फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे आएगा क्लियर कैशे, क्लियर डेटा, तो बस आप ये क्लियर कैशे पे क्लिक करिए। क्लियर कैशे करके ओके करिए, कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा। तो ये क्लियर कैशे करके बैक आइए, परमिशंस पे क्लिक करिए। अगर आपका ये माइक्रोफोन नॉट अलाउड में आएगा तो ये माइक्रोफोन पे क्लिक करिए, अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करिए, बैक आइए। और अब बैक आने पर अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए, नीचे सर्च पे क्लिक करिए, ऊपर सर्च ऐप्स पे क्लिक करिए, व्हाट्सएप टाइप करिए, सर्च करिए, चेक करिए अगर व्हाट्सएप में कोई अपडेट आया है तो इसे अपडेट करिए। तो हमारे व्हाट्सएप में अपडेट नहीं आया है तो बैक आ जाएंगे। बैक आने पर अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, बंद करके चालू करिए, और ये सारी सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद चेक करिए, अब व्हाट्सएप वॉइस मैसेज में साउंड आ जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।